अल्हम्दुलिल्लाह कि दोस्तों मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया कि वो जी साल डेढ़ मेहनत की सी ते उदा सिला मिलया कि जनाब वाच टाइम में अपना पूरा हो गया तो सबसक्राइबर पहले ही वो मेरे 3000 तो ऊपर सन। तो जो वो 4000 घंटे वाच टाइम करना है 365 दिनों के वो पिछे वाले एक दिन का निकलता है तो अगों शामिल होंगे तो साल की बजाय भी 1.5 साल लग गया। वो भी थोड़ी सारी मेरी अपनी गलती सी कि मेरे मिक्स बहुत सारे कंटेंट सन, यानी कि मौजू बहुत ज़्यादा सन जो मिक्स सन तो वही वजह तो मेरा चैनल टाइम पूरा होने टाइम लगा ज़्यादा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह के टाइम पूरा हो गया चैनल जो टाइम पूरा होया तो वो मैं अप्लाई किया मोनीटाइजेशन वास्ते तो वो तकरीबन 1.5 दिन के मेरा चैनल मोनीटाइज हो गया, क्योंकि मेरे चैनल के उत्ते कोई ऐसी किस्म की कोई स्ट्राइक वगैरह नहीं सी कि जिदा कोई ज़्यादा इशू होंगे। तो इस वास्ते ना अल्हम्दुलिल्लाह चैनल मोनीटाइज हो गया। तो तुहाडे जनाब वेखण वालियां दा बहुत शुक्रिया जिन्हां जिन्हां लोगों ने सपोर्ट किया। तो बाकी इंशाअल्लाह अगों कोशिश करांगे कि अच्छी क्वालिटी वाली वीडियो बना के पाइए करिए। तो बाकी दोस्तों ये कहना चाहवागा फिर मैं अगे भी अपनी वीडियो कहना वा कि खैरुन्नास में अनफउन्नास, कि लोगों में से बेहतरीन लोग वो हैं जो दूसरे लोगों को नफ़ा पहुँचाते हैं। दूसरे ये है कि अल्लाह ताला की ज़ात कुरान पाक में इरशाद फरमाती है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। कुछ कमी बेशी हो तो माफ़ी चाहता हूँ। तो इसका मतलब है कि ए मुसलमानों यानी अल्लाह ताला से डरो, कि ए लोगों अल्लाह ताला से डरो जैसा कि उससे डरने का हक है, और मरना तो मुसलमान ही मरना। तो बाकी ये है कि बाकी दुनियादारी तो साथ में चलती रहती है कि जो रिज़्क़ आदमी कमाए हक हलाल कमा के खाए। तो तय कर लेना चाहिए कि हम इतने पैसे नहीं लेंगे, इतने लेंगे, कम या ज़्यादा, तो ऊँच नीच नहीं करनी चाहिए। तो बाकी फिर भी मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया। तो अब जो मेरे यानी लोग मेरी प्रॉपर वीडियोस देखते हैं तो उनसे मेरा भी आप ये रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियोस को पूरी देखा करें। तो बाकी इंशाल्लाह ऐसे ही अच्छे अच्छे टॉपिक लेके अपनी वीडियोस का तो अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ वाली वीडियो बनाया करेंगे, क्योंकि मुझे खुद ऊट पटांग वीडियो जो है ना वो अभी मुझे नहीं अच्छी लगती बनानी और ना दिल करता बनाने को। तो इंशाल्लाह फिर मिलते हैं आपसे फिर एक नई वीडियो में। तो पहले मैं जब कहता था कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो थोड़ा सा शुरू शुरू में काफ़ी अटकता था। तो चलो खैर वो तो खैर ऐसे ही है। तो ओके दोस्तों, फिर अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।